हाउसफुल 3 का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं भाई। लास्ट में तो ये बेचारे बातें कर रहे हैं, हम रो रहे हैं, गाना भी ऐसा गाया। अब आगे देखते हैं। रॉक, जैकी चैन, अरे तेरा रोनाल्डो। हाँ यार। रजनी सर, टेडी, क्या सही बनाया तेरा है? वो टांग उठा के कौन है? ये टाइगर श्रॉफ है। क्या बोलते रहता है? क्या गेम खेला है तुम तीनों ने? अंधा गुंडा। राजीव, मजा तो अब आया। बीच में ये बंदा कर दिया। मार मार के खत्म कर दिया। हाँ? तुम सबके लिए ना सिर्फ ये एक ही काफी है। Ladies and gentlemen, to my right, weighing 188 pounds, And to my left, standing 6 feet tall, the brawler, the kicker, the footballer, कबाड़ियों का कबाड़ी। I mean, खिलाड़ियों का खिलाड़ी। सॉरी यार। अब ये करेगा तुम लोगों का बैठते। समोसा है क्या? पॉपकॉर्न। नहीं, इंडी कहाँ बोला? इंडियाना जोन्स बोला, इंडोनेशिया बोला, इंडिगो बोला। Guys, I'm okay. थैंक गॉड, लेकिन इंडियन नहीं बोला। अरे अब तुम दोनों की होगी माँ बहन। नहीं, मैं तुम दोस्तों को मरने नहीं दूंगा। मैं तुम दोनों को मरने ही दूंगा। हमें बचा। बचा। और बोलेंगे खुद को जब मेरी कसम है। ओ विलन। अरे क्या कर रहा है? अब तू गया सैंडी। अब तो ये पर्सनल हो गया।
तीनों नॉर्मल है। कौन है भाई? डैडी डैडी चलो भागो इधर से और जाके ऊर्जा नागरे को बोल के आते हैं कि ये तीनों हैंडीकैप नहीं नो। अरे वाह, तुम तीनों का भी वैक्सीन का स्टैचू बना है, सुपर। दौलत के लिए ऊर्जा नागरे को अपने बच्चों का बाप बनाया तूने। अब तू नहीं, हम जाके ऊर्जा को बताएंगे। और ऊर्जा नागरे यहाँ पे आएगा और तेरा पेशाब लेगा। आई मीन हिसाब लेगा। एक मिनट, तुम लोग बोलेगा तो हम मरेंगे, लेकिन हम लोग भी राज खोलेंगे तो तुम लोग मरोगे। तो डील ये है, तुम लोग ऊर्जा नागर के बेटियों के साथ शादी करो, लेकिन उनके दौलत में हमको बराबर का हिस्सा चाहिए हो। बटुक पटेल, मुझे एक एक पाई का हिसाब चाहिए। ये लो कैलकुलेटर। तो 5,000 करोड़ का दौलत डिवाइड बाय 7 तो कितने? राजू भाई क्या देखा रहा है? 700 करोड़ पर ईच। डिवाइड बाय 8। काय को एक? बेचे। क्या बात करता है? ऊर्जा ने फोन लगाओ। कितना हो गया? 5,000 डिवाइड बाय 8 हो गया 600 करोड़ पर ईच। 1 मिनटो। दुनिया के लिए शेफ, लेकिन अंडरकवर I am an FBI agent. मैसेज मिला कि तुम सब लोग यहाँ हो। मुझे भी पानी में इक्वल हिस्सा मांगता है। 5,000 करोड़ डिवाइड बाय 9 मतलब 500 करोड़ पर ईच। Hey, 1 minute. 10, 11, 12 डिवाइड बाय 12 400 करोड़ पर ईच। Hey, don't divide by 12, divide by 15. Why? We have your son's babies in our potly. Yeah. Potly? साला बाइक चलाना सीख लिया लेकिन हेलमेट पहनना नहीं सीखा। बटुक, कांग्रेचुलेशन, आप दादा बन गए। थप्पड़ गिरी उससे आगे। मेरा 14